करता हूँ जी आप सब खैरियत से होंगे। आज आपको ना देसी मुर्गियों का शौक करवाता हूँ, खालिस देसी मुर्गियाँ। ये चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है। ठीक है, ये माशाल्लाह बहुत ही नायाब चीज़ है ये। इसको देखें, फिर इस पट्टी को शौक करें माशाल्लाह। पट्ठा है मेरे ख्याल में, ये पट्ठा है मेरे ख्याल में, पट्टी नहीं है। इसके अलावा दो देसी सामने, ओरिजिनल खालिस देसी मुर्गियों को शौक करें दोस्तों, खालिस देसी मुर्गी खालिस। ये पट्ठा है मेरे ख्याल में, वो पट्टी है, लेकिन शौक करें माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है। यहाँ पे पहले मेरे असील होते थे, आजकल ये देसी मुर्गियाँ यहाँ पे घूम रही हैं। खालिस देसी मुर्गियों को शौक करें माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारी चीज़ है। इनका जो मुर्गा था, जो देसी मुर्गा था जिसकी मैंने पहले वीडियो भी लगाई थी, उसकी बच्चियाँ ये माशाल्लाह बहुत ही प्यारी है। ठीक है, मुर्गा बहुत टॉप क्लास का था, लेकिन इस बंदे ने सेल कर दिया। सेल करने की चीज़ नहीं थी माशाल्लाह, गोश्त के लिहाज से बहुत प्यारा था। दूर दूर हो जाना। हो इसको देखो यार, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। लेकिन काफ़ी टाइम बाद गांव आया हूँ, तो यहाँ पे ये मुर्गियाँ घूम रही थी। मैंने सोचा चलो इनकी वीडियो बना लेते। खालिस देसी मुर्गियों का आपको शौक करवाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह, इसको कहते हैं खालिस देसी मुर्गियाँ। ये चेक करें, बिल्कुल देसी मुर्गियाँ, बहुत नायाब चीज़ है माशाल्लाह। देखें, भूखी बहुत ज़्यादा है ये। माशाल्लाह, अब शौक करें इनका। यहाँ पे पहले सील घूमती थी, आजकल देसी घूम रही हैं। मेरी जो सील मुर्गियाँ वो सिर्फ दो ही हैं। ठीक है, उसके अलावा और नहीं है मेरे पास। ये देखें माशाल्लाह, शौक करें इनका, बहुत प्यारी चीज़ है ये। ये पट्ठा है मेरे ख्याल में, पक्का मुझे पट्ठा लग रहा है। ये वो वाली पट्टी मुझे बहुत प्यारी लगी, ये वाली। और ये पट्ठा भी प्यारा लगे। ये अभी बड़ा होगा तो वेट ज़्यादा गेन करेगा, लेकिन अभी बच्चा है ये। लेकिन इनका जो बाप है, उनका कद माशाल्लाह बहुत ही अच्छा था। माशाल्लाह से शौक करें इनका। खालिस देसी मुर्गियाँ आज चेक करें। पाकिस्तान में ना ज़्यादातर ये चीज़ ख़त्म हो गई है, अब बहुत कम लोगों के पास ये है। खालिस देसी चीज़ चेक करें, खालिस। ये चेक करें, अज़ान हो रही है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दुआ में आपने याद रखना है, मेरे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।